Hey guys, welcome back to my channel. Today is Monday and I'm here with Lecture Monday with the next part in words to be learned in plant breeding. First word is heritability, that is the proportion of total phenotypic variance that is due to genotype. Simple words में देखा जाए तो it is a measure how well differences in people gene account for their differences in trait. Means gene की वजह से जो difference आ रहा है trait में that it is. Next one is hermaphrodite, that is a flower with both male and female reproductive organs. Next, heterogeneous. Heterogeneous. It is a mixture of different types, usually different genotypes. When it is heterogeneous, it is on the basis of their phenotypic differences. When we say heterozygous, that is on the basis of genes. Okay. डोंट मेक मिस्टेक क्योंकि जीनियस से कई बार जीन्स दिमाग में आ जाता है बट नहीं वो ऑपोजिट है ऐसे याद रखो ऑपोजिट होता है नेक्स्ट वन इज हेट्रोकैरियोसिस दैट इज इन फंगस एक कंडीशन होता है इन विच अ हाइफा हैज न्यूक्लियाई ऑफ टू डिफरेंट जीनोटाइप्स उस कंडीशन को बोलते हैं हेट्रोकैरियोसिस नेक्स्ट वन इज हेट्रोप्लॉइड that is an individual with a chromosome number other than the normal diploid 2x number and the last one for the day is heterosis मतलब F1 अगर मतलब F1 प्रोजेनी जो है वो पेरेंट से सुपीरियर क्वालिटी दिखा रहा है तो दैट इज नोन एज हेट्रोसिस हेट्रोसिस नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों होता है समटाइम इंफीरियर वाला भी होता है बट अपने को क्या चाहिए अपने को तो ऑफ कोर्स बेटर क्वालिटी चाहिए तो इसीलिए जनरली हम लोग बेटर वाला का बात करते हैं सो दैट इज सुपीरियरिटी ऑफ F1 ओवर द पेरेंट्स और इवन इंफीरियर टू बोथ द पेरेंट्स जैसे मैंने कहा अर्लीनेस अब अर्लीनेस की बात करें या हाइट की बात करें तो उसमें क्या पॉजिटिव ट्रेट होता है नेगेटिव वाला कम वाला तो उस केस में जो इंफीरियर होता है वो एक्चुअली हमारे लिए बेनिफिशियल होता है तो वो भी पॉजिटिव हेट्रोसिस हो जाता है उस केस में एंड इसका सिनोनिम्स होता है हाइब्रिड विगर हेट्रोसिस हाइब्रिड विगर सेम मीनिंग होता है so that's it for the day if you like the video please hit the like button share it and don't forget to subscribe my channel I'll again come up till that take care bye bye